भारतीय सिनेमा और रेलवे का संबंध बहुत ही गहरा है। आपको मोस्टली फ़िल्मों में रेलवे में शूट किए गए सीन देखने को मिल ही जाएंगे, चाहे वह बॉलीवुड मूवी हो या टॉलीवुड। मोस्टली फ़िल्मों में आपको ट्रेन के सीन देखने को मिलते ही हैं। लेकिन क्या आप जानते हैं भारतीय रेलवे मूवी की शूटिंग के लिए कितने पैसे लेती है? दोस्तों, भारतीय रेलवे मूवी की शूटिंग के लिए 4,75,000 रुपये प्रतिदिन के हिसाब से चार्ज करती है और यह चार्ज कभी कभी लोकेशन पर भी डिपेंड करता है। आपको यह फैक्ट जानकर कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं और ऐसे ही फैक्ट जानने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें।